Pranam, philosophy optional paper 1 lecture 18. Today we are starting off with the Indian philosophy phase. The next few lectures will be focusing on understanding 9 essential branches of Indian philosophy, right? So maybe you are looking at 9 lectures, maybe you are looking at more than 9, right? Now when you talk about Indian philosophy, the first thing that you need to understand is the earliest spiritual texts written in the history of mankind are the Vedas. Okay, now Indian philosophy is categorized into two schools. There are two schools of Indian philosophy. The main distinction is between them. The main thought which distinguishes them is whether they believe in the supremacy of the Vedas. There is one set of philosophies which believes in the supremacy of Vedas. There is another set which does not believe in it, right? So based on this, you can divide the schools of Indian philosophy into two, and these are, ये चार्ट आप बना लीजिए, the Astika schools and the Nastika schools. The Astika schools are schools which believe in the supremacy of the Vedas, which believe in the concepts that were enumerated in the Vedas, whereas the Nastika schools of philosophy don't believe in the supremacy of the Vedas. Most of the Nastika schools were founded as a reaction to the early Astika philosophies. Now, there is no particular chronology. ऐसा कोई बता नहीं सकता कि कौन सी philosophy कब लिखी हुई थी, कौन सी philosophy कब लिखी गई थी. Broadly, ऐसा बोला जाता है कि ये जो philosophy generate हुई, ये करीब 6th या 7th सेंचुरी बिफोर क्राइस्ट से शुरू हुई है ये ओरिजिनेट करना, राइट? तो व्हाट आर द 6 स्कूल्स, दिस विल गिव यू एन एंटायर ओवरव्यू ऑफ व्हाट वी आर गोइंग टू डू इन इंडियन फिलोसॉफी. द फर्स्ट इज द न्याया स्कूल ऑफ फिलोसॉफी. द न्याया स्कूल ऑफ फिलोसॉफी एसेंशियली डील्स विथ knowledge, forms of knowledge, how to gain knowledge, what are the valid sources of knowledge, how do you build up knowledge, and so on and so forth. So Nyaya is, epistemology rather, is the Western version of the Nyaya philosophy. Then after Nyaya, you have Vaisheshika. Hindi mein Vaisheshik kehte hain isko. Now both of them, these are the earliest. Right. In fact, there are a lot of similarities between the two. So they are collectively referred to as the Nyaya Vaisheshika school of philosophy. However, for our academic purposes, we'll study each philosophy separately. Right. Then you have Sankhya. Then you have Yoga. Then you have Purva Mimamsa. And then you have Uttara Mimamsa. This is also called as Mimamsa and Vedanta. Okay. When you talk about Uttara Mimamsa or Vedanta, there are again many schools. You have Dvaita, you have Advaita, you have Vishishta Dvaita, you have Achintya Bheda Abheda. And to all these earlier philosophies, maybe you can ascribe the name of one particular Maharishi or Guru who invented these philosophies. In Uttara Mimamsa, there are so many branches that there are many. You have Shankara, you have Ramanuja, and you have many other people.
right? So these are the Astikas. The Nastika schools of philosophy, the first is Charvak, materialist philosophy or hedonism, that is Charvak. After Charvak, you have Buddhism, and then you have Jainism. So these are the ये नौ शाखाएं हैं भारतीय दर्शन शास्त्र की, ठीक है? सब में कुछ कॉमन चीजें हैं, जैसा ये सारी चीजों में, या आप ओवरऑल इंडियन फिलोसॉफी भी देखें, तो काफी सारी फिलोसॉफीज का पर्पज है एलिमिनेशन ऑफ दुखा, द एलिमिनेशन ऑफ सॉरो. ये बुद्धिज्म में भी है और ये ऑलमोस्ट इन सभी में भी है. दिस इज द मेन ऑब्जेक्टिव, हाउ टू एलिमिनेट दुखा. ओके, वेस्टर्न फिलोसॉफी और इंडियन फिलोसॉफी में सबसे बड़ा अंतर ये है कि वेस्टर्न फिलोसॉफी ज्यादा आउटवर्ड लुकिंग है और इंडियन फिलोसॉफी ज्यादा इनवर्ड लुकिंग है. दिस इज वन ऑफ द मेजर डिफरेंसेस बिटवीन वेस्टर्न फिलोसॉफीज एंड इंडियन फिलोसॉफीज. और आपके यूपीएससी का जो सिलेबस दिया है उसमें सीरियली देखेंगे तो यहां से शुरू हो रहा है और फिर यहां जा रहा है. हम रिवर्स करेंगे, वी विल फर्स्ट डिस्कस ऑल द आस्तिका फिलोसॉफीज एंड देन विल गो टू द नास्तिका फिलोसॉफीज. नाउ द नास्तिका फिलोसॉफीज ओरिजिनेटेड फ्रॉम अ मूवमेंट कॉल्ड द श्रमणा मूवमेंट या श्रमण आंदोलन. तो ये सारी फिलोसॉफीज जो हैं, वो इस आंदोलन से उभरी हैं. दे हैव अराइजन आउट ऑफ दिस पर्टिकुलर मूवमेंट, द श्रमण मूवमेंट, श्रमणा मूवमेंट. ओके, राइट. सो नाउ राइट डाउन एसेंशियल फीचर्स ऑफ न्याया फिलोसॉफी. Essential features of the Nyaya philosophy. इसके जो ओरिजिनर थे, ओरिजिनेटर आकाशपद गौतमा, आकाशपाद, क्योंकि फोकलोर के अनुसार वो हमेशा जमीन को देख के चलते थे, राइट? तो ये नाम वो दर्शाता है, दैट ही ऑलवेज यूज्ड टू लुक टुवर्ड्स द ग्राउंड एंड वॉक, विच इज अ वेरी डीप एंड मीनिंगफुल स्टेटमेंट ऑफ कोर्स. गौतम महर्षि. तो पहला प्रॉपर्टी लिखी है द व्हाट इज द न्याय फिलोसॉफी. पहला पॉइंट, द इंडियन सिस्टम ऑफ लॉजिक एंड डिबेट, द इंडियन सिस्टम ऑफ लॉजिक एंड डिबेट. It provides the only sound methodology of philosophical inquiry, the only sound methodology of philosophical inquiry into the nature of knowledge and the objects of knowledge, into the nature of knowledge and the objects of knowledge. तो इसमें दो चीजें हैं, ज्ञान कौन सी चीजों के बारे में होना चाहिए, what are the things about which you should have knowledge, that is प्रमेय. what is that called? प्रमेय. what are the sources फॉर नॉलेज, कहां कहां से आपको डेटा आया तो वो डेटा वैलिड है, और कौन से सोर्सेस से डेटा आ सकता है, और कौन से सोर्सेस से जो डेटा आया वो इनवैलिड है. वॉट आर द वैलिड सोर्सेस ऑफ नॉलेज. रिमेंबर, ये छह फिलोसॉफीज जो हैं, दे डिफर ऑन दिस एस्पेक्ट, वॉट विच एस्पेक्ट, विच आर द वैलिड सोर्सेस ऑफ नॉलेज, एंड दीज आर कॉल्ड प्रमाणा.
प्रमाण मतलब एविडेंस हम अभी भी यूज करते हैं, तो प्रमाण वुड बी व्हाट आर द सोर्सेस फ्रॉम विच यू आर गेटिंग नॉलेज, वो देखेंगे हम डिटेल में. सो इनटू द नेचर ऑफ नॉलेज एंड ऑब्जेक्ट्स ऑफ नॉलेज. सेकेंड पॉइंट, इट इज द मीन्स टू ऑब्टेन द राइट नॉलेज. राइट नॉलेज ब्रैकेट में लिखिए प्रमा, PRAMA. इट इज द मीन्स टू ऑब्टेन राइट नॉलेज अबाउट द सेल्फ. राइट नॉलेज अबाउट द सेल्फ एंड टू डिस्कवर द पर्पज ऑफ लाइफ. राइट नॉलेज ऑफ द सेल्फ एंड टू डिस्कवर द पर्पज ऑफ लाइफ. ओके, तो दिस इज वॉट द फोकस ऑफ द फिलोसॉफी इज. नेक्स्ट, नाउ वेन यू टॉक अबाउट ऑब्टेनिंग द राइट नॉलेज, हाउ विल यू डिसाइड वेदर दिस नॉलेज दैट यू हैव इज राइट और नॉट. न्याय सेज यू सब्जेक्ट इट टू अ प्रोसेस ऑफ मर्सीलेस एंड रूथलेस डिबेट. तर्क, वो भी आपके पास जो ज्ञान है उसको आप तर्क वितर्क के लिए पेश कीजिए, और अगर वो प्रोसेस को वो नॉलेज विथस्टैंड कर गया तो वो सही ज्ञान है. उस ज्ञान पर आप सवाल पूछिए, उस ज्ञान पर आप कुछ दूसरे तर्क दीजिए और देखिए कि वो डिफेंसिबल है क्या लॉजिकली. अगर है तो वो सही ज्ञान है. लिखिए, द ओनली वे टू इंपार्ट नॉलेज एंड टू एक्सपीरियंस इट, द ओनली वे टू इंपार्ट नॉलेज एंड टू एक्सपीरियंस इट इज टू एलुसिडेट इट फॉर आवरसेल्फ. एलुसिडेट मतलब स्पष्ट करना, इज टू एलुसिडेट इट फॉर आवरसेल्व्स एंड डिफेंड इट अगेंस्ट हॉस्टाइल क्रिटिसिज्म. एंड डिफेंड इट अगेंस्ट हॉस्टाइल क्रिटिसिज्म. नेक्स्ट पॉइंट, द गोल ऑफ न्याय, द गोल ऑफ न्याय इज टू एनेबल ह्यूमंस, द गोल ऑफ न्याय इज टू एनेबल ह्यूमंस टू अचीव द हाइएस्ट गोल ऑफ लाइफ. Is to achieve the highest goal of life, that is liberation from dukkha. DUHKHA ऐसा लिखते हैं, dukkha, sorrow. Liberation from dukkha and the continuous cycle of birth and death and the continuous cycle of birth and death. ठीक है, ओके, आगे लिखिए. तो इसी जो यही जो कॉन्सेप्ट है, लिबरेशन फ्रॉम दुखा एंड द एस्केप फ्रॉम द कंटिन्यूस साइकिल ऑफ बर्थ एंड डेथ, इसी को निर्वाण भी कहा गया है, इसी को मोक्षा भी कहा गया है. ओके, लास्ट पॉइंट लिखिए बिफोर वी गो टू अ चार्ट. द वर्ल्ड प्रेजेंट्स इटसेल्फ टू अस, द वर्ल्ड प्रेजेंट्स इटसेल्फ टू अस एज अ चेन ऑफ कॉन्सिक्वेंसेस. द वर्ल्ड प्रेजेंट्स इटसेल्फ टू अस एज अ चेन ऑफ कॉन्सिक्वेंसेस, मतलब ये इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, ऐसा देर इज अ चेन ऑफ कॉन्सिक्वेंसेस. ठीक है,
जो भी दुनिया है वो हमारे सामने इस तरह से प्रस्तुत होती है, एज अ कॉज इवेंट कॉज इवेंट कॉज इवेंट कॉज कॉज इफेक्ट कॉज इफेक्ट कॉज इफेक्ट कॉज इफेक्ट. दिस नीड्स टू बी ब्रोकन टू ऑब्टेन लिबरेशन फ्रॉम सफरिंग तो सफरिंग इफ यू टेक दिस लॉजिक अराइजेस बेसिकली फ्रॉम अज्ञाना, ठीक है, विच वुड बी मिस एप्रीहेंशन. Okay. This misapprehension results in a distorted view, which is called dosh. संस्कृत में डोसा, खाने वाला नहीं. दिस इज द रूट अज्ञान. यही रूट था कि वहां रथ पे बैठे बैठे अर्जुन को ये भाव क्यों आए, वो अज्ञान ही था. ओके, जिसके कारण ये हुआ. इससे क्या होता है, इसके चार इफेक्ट होते हैं यूजुअली. ये चार इफेक्ट क्या हैं? सबसे पहले ईगो सेंट्रिज्म. ईगो सेंट्रिज्म का मतलब मैं उनको कैसे मारूं, वो मेरे भाई हैं. दिस इज द सेकेंड प्रॉब्लम. फॉल्स आइडेंटिटीज एंड आइडियोलॉजीज. फॉल्स आइडेंटिटीज एंड आइडियोलॉजीज ये हमारे अंदर डेवलप होती हैं. फिर आता है बड़ा प्रॉब्लम, अट्रैक्शन टू थिंग्स पीपल एंड प्लेसेस. ओके. फिर होता है एवर्जन टू चैलेंज. तो बिकॉज ऑफ मिसएप्रिहेंशन यू गेट अ डिस्टॉर्टेड व्यू, एंड बिकॉज ऑफ अ डिस्टॉर्टेड व्यू दीज फोर थिंग्स हैपन. ओके, नाउ दिस लीड्स टू अ सर्टन टाइप ऑफ एक्टिविटी दैट इज कर्मा. सो दिस इज एक्टिविटी अराइजिंग आउट ऑफ मिसएप्रिहेंशन. दिस इज नॉट एक्टिविटी अराइजिंग आउट ऑफ एनलाइटनमेंट. दिस इज नॉट एक्टिविटी अराइजिंग आउट ऑफ राइट नॉलेज. दिस इज एन एक्टिविटी विच इज अराइजिंग आउट ऑफ मिसएप्रिहेंशन. ओके, ठीक है. तो इफ
you act on this platform, then you experience rebirth without any memory, obviously. Okay? That is Janma. Which leads to suffering, which is called dukkha. And this cycle will go on continuously. This cycle will go on continuously because your activity is arising out of ajnana. आपका कर्म जो है वो अज्ञान से उभर रहा है, ज्ञान से नहीं. आपका कर्म अज्ञान से निकल रहा है, ज्ञान से नहीं. तो ये साइकिल चलता ही रहेगा. आगे लिखिए, द वे टू ब्रेक दिस चेन, द वे टू ब्रेक दिस चेन is to obtain insight and wisdom. The way to break this chain is to obtain insight and wisdom. Bracket में लिखिए ज्ञाना. Bracket में लिखिए ज्ञाना. Due to ज्ञाना, अब ज्ञान अगर आपको प्राप्त हुआ तो दो चीजें होती हैं. क्या होती हैं लिखिए. Due to jnana, A, identification of the self with the mind-body complex ends. Identification of the self with the mind-body complex ends. Okay, तो वो जो attachment वगैरह जो है वो खत्म हो जाता है. Second, दोसास डिसअपियर. दोसास डिसअपियर, ये बी है. देर विल बी नो डिजायर फॉर गोल ओरिएंटेड एक्टिविटी. देर विल बी नो डिजायर फॉर गोल ओरिएंटेड एक्टिविटी. रिमेंबर, आजकल की दुनिया में ये सब कॉन्सेप्ट्स को अप्लाई करना हानिकारक हो सकता है. ध्यान रखिए, आप सबसे अलग हटके दिखेंगे क्योंकि हमारा पूरा बिजनेस वर्ल्ड जो है, राइट, आर एंटायर बिजनेस वर्ल्ड इज फोकसिंग ऑन टारगेट्स, व्हाट एवर बी द मींस. ओके, तो आप अगर ये फिलॉसफी जो है, गोल ओरिएंटेड एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए, ये फिलॉसफी आप कॉर्पोरेट लाइफ में लगाने की कोशिश करेंगे तो ऐसा लगता है कि तकलीफ होगी. होती नहीं है बट ऐसा लगता है कि तकलीफ होगी. लिखिए नेक्स्ट पॉइंट. इन न्याया ही, न्याया में ही लिख रहे हैं आप. द रैशनल प्रोसेस इज अ प्रोसेस इन विच The rational process is a process in which conclusions are drawn from basic premises. By following a series of cognitive steps. Next point, the desire for truth is innate in every human being. The desire for truth is innate in every human being.
Next, last point in this. The chief concern of Nyaya is means of knowing, not the nature of knowledge. The chief concern of Nyaya is the means of knowing and not the nature of knowledge. तो ज्ञान, जो ज्ञान प्राप्त होता है वो ज्ञान क्या है, न्याय डज नॉट फोकस ऑन दिस. न्याय फोकसेस ऑन स्टेप्स दैट नीड टू बी फॉलोड टू अचीव ज्ञाना. वॉट काइंड ऑफ ज्ञाना इज इट, न्याय डज नॉट कमेंट एनीथिंग अबाउट इट. इट जस्ट फोकसेस ऑन द प्रोसेस. द थ्री स्टेजेस इन द न्याय फिलोसॉफी आर स्टेटमेंट. द थ्री स्टेजेस इन द न्याय फिलोसॉफी आर स्टेटमेंट, डेफिनेशन लीडिंग टू डिस्कशन. स्टेटमेंट, डेफिनेशन एंड डिस्कशन. फिर मेन हेडिंग दीजिए, द 16 डिविजन्स ऑफ न्याय. 16 कंपोनेंट्स हैं न्याय के, हमको एक एक कंपोनेंट डिस्कस करना है. लेक्चर खत्म, सिंपल. द 16 कंपोनेंट्स ऑफ न्याय, इसकी मैं अलग से लिस्ट नहीं दे रहा हूं. हम डायरेक्टली एक एक कंपोनेंट उठा के उसके डिस्कशन पे जाते हैं. ओके, तो वील स्टार्ट विथ. तो अभी आपने जो लिखा है द 16 डिविजन्स ऑफ नया, इसमें 16 मोटे मोटे पॉइंट्स आएंगे, ब्रॉड पॉइंट्स 16 आएंगे. उसके नीचे हर एक पॉइंट के कुछ पॉइंट्स आएंगे. सबसे पहला इस प्रमाणा, ब्रैकेट में लिखिए द वैलिड सोर्सेस ऑफ नॉलेज. मतलब कौन से सोर्सेस से अगर आपको ज्ञान आया, डेटा आया, तो आप उसको वैलिड मान सकते हैं. लिखिए पहला पॉइंट, वैलिड नॉलेज इज दैट विच रिवील्स अ थिंग. Valid knowledge is that which reveals a thing as it is, as it actually is, and is applicable to daily life. Okay, तो इसमें लिखिए ये चार्ट बनाइए. वैलिड नॉलेज जो है, व्हेन कैन यू से दैट नॉलेज इज वैलिड, इट हैज टू फुलफिल थ्री प्रॉपर्टीज. द फर्स्ट इज कोहरेंस. इसका मतलब द स्टेटमेंट शुड बी लॉजिकल एंड कंसिस्टेंट. लिख लीजिए कोहरेंस, इसके नीचे लिखिए द स्टेटमेंट शुड बी लॉजिकल एंड कंसिस्टेंट. करस्पॉन्डेंस, द नॉलेज मस्ट करस्पॉन्ड to the actual nature of the object as it is. The actual knowledge must correspond to the actual nature of the object as it is. Third is consequence, or also called
यूटिलिटी, उपयोगिता। द नॉलेज शुड हैव प्रैक्टिकल एप्लीकेशन एंड यूटिलिटी। जैसा उस पर्टिकुलर सीशोर पे रेत के कितने कण हैं, उस पर्टिकुलर बीच पर रेत के कितने कण हैं, ये आप गिन सकते हो? प्रैक्टिकल यूटिलिटी जीरो, इट्स नॉट राइट नॉलेज। क्लियर? कोहरेंस भी है, गिन सकते हो तो, और एडिशन करोगे तो लॉजिकल स्टेप है। करस्पॉन्डेंस भी है, यूटिलिटी नहीं है। तो सही ज्ञान वही है जो लॉजिकली वेरीफाई हो सकता है। ज्ञान उस वस्तु के बारे में है और उस ज्ञान का कोई उपयोग हो। अगर उस ज्ञान का कोई उपयोग नहीं है तो वो प्रमा नहीं है, इट्स नॉट वैलिड नॉलेज। अब अकॉर्डिंग टू न्याय चार प्रमाण हैं। ये चार प्रमाण क्या हैं? सबसे पहले प्रत्यक्ष, ये चार्ट बना लीजिए आप, फिर एक एक लिखाता हूं। प्रत्यक्ष, अनुमाना, उपमाना, अनुमाना उपमाना शब्द। प्रत्यक्ष इज सेंस परसेप्शन, ओके। अनुमाना इज इन्फरेंस, उपमाना इज एनालॉजी एग्जाम्पल, समझ ही गए होंगे आप। एंड शब्दा इज वर्बल टेस्टिमनी। सो अकॉर्डिंग टू द फिलोसॉफी ऑफ न्याय, दीज आर द फोर वैलिड सोर्सेस ऑफ नॉलेज। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए। According to Nyaya, there are four additional means presumption, arthapatti, presumption bracket mein likhiye arthapatti, what is presumption? Deduction of one thing from the assertion of another, that is presumption. वो चीज थी तो वो चीज है, this is called presumption. Second, non-existence, अभाव। Determining the existence of one thing, determining the existence of one thing from the non-existence of, from the non-existence of the other non-contradictory, other contradictory thing. Okay, जैसे वैक्यूम है क्या, इसको हिंदी में शून्य कहते हैं, याद रखिए।
वैक्यूम है क्या? वॉट इज द थिंग विच इज कॉन्ट्राडिक्टरी टू वैक्यूम? प्रेजेंस ऑफ एयर. ओके, एयर है क्या? हां, तो वैक्यूम नहीं है. या एयर नहीं है क्या? अच्छा, तो वैक्यूम है. अब एयर डिटेक्ट नहीं हो पा रहा है. ओके, वैक्यूम है क्या? होता तो सांस ही नहीं ले पाता. वैक्यूम है क्या? नहीं है, मतलब एयर है. यह है अभावा. किसी चीज के अभाव से उसकी ऑपोजिट चीज एग्जिस्टेंस में है, ये आप कंक्लूड कर सकते हो. सी, प्रोबेबिलिटी संभवा. अज्यूम्स द एग्जिस्टेंस ऑफ अ थिंग फ्रॉम अनदर थिंग. अज्यूम्स द एग्जिस्टेंस ऑफ वन थिंग फ्रॉम अनदर थिंग. डी, ट्रेडिशन. ऐतिहा, AITIHY, ऐतिहा. नॉलेज विच इज रिसीव्ड विदाउट एनी वेरिफिकेशन. नॉलेज विच इज रिसीव्ड विदाउट एनी वेरिफिकेशन. तो द न्याया फिलोसॉफी सेज ये चार भी नॉलेज के सोर्सेस हैं, लेकिन ये चार इंडिपेंडेंट नहीं है, ये चार इन्हीं चार में इंक्लूडेड है. राइट डाउन. न्याया डज नॉट कंसीडर देम. न्याया डज नॉट कंसीडर देम एज इंडिपेंडेंट मीन्स ऑफ राइट नॉलेज. न्याया डज नॉट कंसीडर देम एज इंडिपेंडेंट मीन्स ऑफ राइट नॉलेज. हेंस दे डू नॉट फॉर्म अ सेपरेट कैटेगरी. Hence, they do not form a separate category. तो इसमें सबसे पहले हम जाते हैं perception में. यह दो तरह का होता है. सविकल्पा सविकल्पा एंड निर्विकल्पा. इसमें लिखिए सविकल्पा मतलब कॉन्क्रीट और स्पेसिफिक. कॉन्क्रीट और स्पेसिफिक. इनडिटर्मिनेट इज सॉरी निर्विकल्पा इज एब्स्ट्रैक्ट, जनरल एंड नॉन स्पेसिफिक. अब अगर एग्जाम्पल दो तो लिखिए इनडिटर्मिनेट नॉलेज. एग्जाम्पल Unable to distinguish between, unable to distinguish between smoke or dust from a distance. Unable to distinguish between smoke or dust from a distance. दूसरा और example ले सकते हैं आप. Unable to distinguish between a snake or a rope in the darkness. Unable to distinguish. तो ये है निर्विकल्पा. फिर लिखिए डिटर्मिनेट नॉलेज. इज क्लियर एंड कैन बी डिफ्रेंशिएटेड फ्रॉम अदर थिंग्स. डिटर्मिनेट नॉलेज इज क्लियर
and can be distinguished from other things. Therefore, perceptual knowledge should be, therefore, perceptual knowledge should be real, actual, perceptual knowledge should be real, actual, suitable, specific and particular. Specific and particular. It should not be vague, visionary or general. क्लियर ओके अनुमाना के बारे में लिखिए अनुमाना इज नॉलेज दैट इज डिराइव्ड डेड्यूस्ड फ्रॉम प्रायर परसेप्शन डिड्यूस्ड फ्रॉम प्रायर परसेप्शन इट इज बेस्ड ऑन It is based on a well-known or observed connection. It is based on a well-known or observed connection between cause, between two things. Bracket mein likhiye cause and effect. Between two things. That is cause and effect. Anumana is essentially of three types. The first is Purvavat. Purvavat. Bracket mein likhiye a priori. A priori. Example, on seeing clouds, One can infer that it is going to rain. This is from cause to effect. This is from cause to effect. Then you have Sesavat. A posteriori from effect to cause. A posteriori from effect to cause. आज आपका मूड खराब है मतलब टेस्ट में मार्क्स कम आए होंगे उस नदी में बाढ़ है बारिश आई होगी और बहुत ज्यादा बारिश आई होगी Got the idea? तो मैं इफेक्ट देख रहा हूं और मैं कॉज पे जा रहा हूं दैट इज सेसवत पोस्टीरियरी अकॉर्डिंग टू इंडियन फिलोसॉफी यहां क्या हो रहा है मैं कॉज देख रहा हूं और इफेक्ट प्रेडिक्ट कर रहा हूं तो प्रेडिक्टिव प्रापार किसमें है पूर्ववत में है सेसवत में नहीं है तीसरा लिखिए सामान्य तो दृष्टा सामान्यतो दृष्टा इसमें लिखिए कॉमनली सीन नॉलेज ऑफ वन थिंग नॉलेज ऑफ वन थिंग डिराइव्ड फ्रॉम द परसेप्शन ऑफ अनदर एंड इट इज कॉमनली सीन हर जगह देखने को मिलता है अगला लिखिए एनालॉजी उपमाना उपमाना मतलब क्या नॉलेज ऑफ अ थिंग दैट इज डिराइव्ड फ्रॉम
knowledge of a thing that is derived from its similarity to something else, from its similarity to something else which is already well known. ठीक है, बहुत सारे एग्जांपल्स आप ले सकते हैं, इसमें आपके लाइफ में भी होंगे. देन वर्बल टेस्टिमनी, द इंस्ट्रक्टिव एसर्शन ऑफ अ रिलायबल पर्सन, दैट इज ब्रैकेट में लिखिए, रिलायबल पर्सन इज आप्ता, APTA, रिलायबल पर्सन दैट इज one who possesses true knowledge and is truthful. हाँ, तो देखिए, सबकी verbal testimony cannot be valid source. सबकी verbal testimony cannot be valid source. The person who is giving the verbal testimony must have the right knowledge and he must be speaking truthfully. ये दो conditions हैं. So the reliable apta, the apta must be someone who is a free from prejudices or bias, free from prejudice or bias, to has no self interest in the outcome of the information, has no self-interest in the outcome of the information, third, is recognized by other authorities as trustworthy, is recognized by the other authorities as trustworthy. In case of a company's financial matters, the chartered accountant, the auditor, is supposed to be the apta. He is supposed to be free from prejudice, no self-interest in the outcome, recognized by other authorities as trustworthy. तो ये तीन चीजें अगर उस व्यक्ति में हैं, तभी उनका verbal testimony accept किया जा सकता है as a source of, a valid source of knowledge. Okay? Right? तो समरी लिखिए, परसेप्शन इज कंसर्न्ड चीफली विद द प्रेजेंट, परसेप्शन इज कंसर्न्ड चीफली विद द प्रेजेंट, इन्फरेंस डील्स विद पास्ट प्रेजेंट एंड फ्यूचर, इन्फरेंस डील्स विद पास्ट प्रेजेंट एंड फ्यूचर, comparison or analogy is an instrument of perception, is an instrument of perception which enables us to know a named object, which enables us to know a named object. And then you have verbal testimony, reveals knowledge about things, reveals knowledge about things which we cannot know by ourselves, which we cannot know by ourselves. राइट, तो दिस इज प्रमाणा, द फर्स्ट कंपोनेंट ऑफ द 16. द सेकेंड इज प्रमेय, टॉपिक्स ऑफ राइट नॉलेज. तो आपको
किन किन चीजों के बारे में पता होना चाहिए। इसमें बहुत सारी चीजें हैं, करीब 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 चीजें हैं इसमें जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ठीक है, क्या है ये 12 चीजें, एक एक करके लिखिए। सबसे पहली है आत्मन, द सेल्फ। क्या है ये, लिखिए। देर आर 6 फैक्टर्स विच इंडिकेट द प्रेजेंस ऑफ द सेल्फ और द आत्मन। देर आर 6 फैक्टर्स विच इंडिकेट द प्रेजेंस ऑफ द सेल्फ और आत्मन। दीज आर ज्ञाना, नॉलेज, रागा, दैट इज अट्रैक्शन, सुखा, दैट इज प्लेजर, प्रयत्न, एफर्ट, एवर्जन, सॉरी मैं गलत कर रहा हूं, ये द्वेषा, द्वेष, नफरत, एवर्जन एंड दुखा, दैट इज पेन। तो ये 6 चीजें बताती हैं आत्मन है या नहीं। ठीक है, राइट डाउन, दीज एक्सपीरियंसेस आर कॉमन टू ऑल बीइंग्स, सेंटिएंट बीइंग्स। दीज एक्सपीरियंसेस आर कॉमन टू ऑल बीइंग्स। There is a subject which experiences all these. There is a subject which experiences all these. That subject is the self or the Atman. तो ये सब कुछ कुछ कहीं कहीं वेस्टर्न फिलोसॉफी आपको इससे इंस्पायर्ड लगेगी, कहीं ना कहीं ये सब चीजें अगर हैं तो इनको अनुभव कौन कर रहा है। इफ ऑल दिस थिंग्स आर एग्जिस्टिंग, हु इज एक्सपीरियंसिंग देम, दैट एक्सपीरियंसर इज द आत्मन और द सेल्फ। दैट्स द आइडिया, क्लियर। आगे लिखिए, आत्मन इज एन इंटेंजिबल रियलिटी। द आत्मन इज एन इंटेंजिबल रियलिटी। इट इज सेल्फ एविडेंट एंड कैनॉट बी एप्रीहेंडेड थ्रू द सेंसेस। It is self-evident and cannot be apprehended through the senses. It is distinct from body and mind. It is distinct from body and mind. Its existence is established
its existence is established by anumana, that is inference. Inference. ठीक है, ओके. सेकेंड लिखिए, आत्मन, शरीरा और द बॉडी. रिमेंबर व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट? You are talking about the objects about which you should have knowledge. Likhiye. The body is that which is the locus of motion of the senses, the locus of the motion of the senses and their effects of pleasure or pain, or and their effects of pleasure or pain. मतलब शरीर basically एक रणभूमि है. Clear? आप जब अपनी इंद्रियां यूज करते हैं तो उसके फलस्वरूप दो ही चीजें हो सकती हैं ultimately. या तो you'll derive pleasure और you'll experience pain. ये दो ही चीजें हो सकती हैं. ये दो ही चीजें हो सकती हैं, ठीक है? दैट इज शरीरा और द बॉडी. ओनली दीज टू थिंग्स कैन हैपन. द बॉडी इज द फील्ड, द बॉडी इज द फील्ड ऑफ एक्सपीरियंसेस. द बॉडी इज द फील्ड ऑफ एक्सपीरियंसेस. It strives to attain what is pleasurable. It strives to attain what is pleasurable and avoid what is unpleasurable. Clear? So that is the sarira. It is the receptors lie inside the brain, of course, right? So the sarira includes the physical body, Sarira includes both these things, the physical body as well as the brain. Phir teen aur char likhiye, the senses and their experience. Indriya aur artha. And four, senses and their experience or experiences. Okay, इनको आप बोलोगे इंद्रिया, right? और experiences को यहां बोला गया है अर्था. So when we come to senses and their experiences, the matter becomes a bit complex, right? Because within these two categories, there are many subcategories and sub-subcategories. What are they? First of all, let's talk about indriya, which is senses, and
artha, which are experiences. Now each indriya accounts for a specific experience. Okay? मैं इंग्लिश में नाम बोलूंगा और संस्कृत टर्म लिखूंगा. फर्स्ट इज स्मेल, दैट इज घ्राणा. द सेंस ऑफ स्मेल, दिस गिव्स यू द गंधा एज एन एक्सपीरियंस. गंधा का मतलब ओडर. ओके, देन यू हैव टेस्ट और रसाना एज द इंद्रिय, द सेंस ऑफ टेस्ट. दिस गिव्स यू द फ्लेवर और रसा. ऑल दीज आर सेंसेस एंड दीज आर एक्सपीरियंसेस, राइट. देन यू हैव चक्षु, विजन, द एक्सपीरियंस विच यू गेट यूजिंग योर विजन इज कॉल्ड रूपा, विच मीन्स कलर एंड शेप. कलर एंड शेप. देन यू हैव त्वक, द सेंस ऑफ टच, विच गिव्स यू द एक्सपीरियंस स्पर्शा, सेंसेशन. एंड यू हैव श्रोत्र, दैट इज हियरिंग, विच गिव्स यू द एक्सपीरियंस ऑफ शब्द और साउंड. सो दीज आर द सेंसेस एंड दीज आर द एक्सपीरियंसेस. Are we clear? These are the senses and these are the experiences. Then write down the sense and their objects. The sense and their objects provide five varieties of perception. The sense and their objects provide five varieties of perception. They give rise to special kinds of knowledge. They give rise to special kinds of knowledge according to the objects that they reveal. According to the objects that they reveal. Next point, there are six fields of the senses. Kshetra. मतलब ये छह क्षेत्रों में आपकी इंद्रियां ऑपरेट करती हैं. क्षेत्र, the six fields. अब ये क्षेत्र क्या है? सबसे पहले सब्सटेंस. ओके, देन यू हैव क्वालिटी. Actions, generality. ये चार्ट बना लीजिए, एक एक हम डिस्कस करेंगे. Individuality, generality, individuality and inherence. तो आपके जो सेंसेस हैं वो
ये छह क्षेत्रों में काम करते हैं। सबसे पहले सब्सटेंस, दैट इज द्रव्य। सब्सटेंस क्या है? वो जिसमें क्वालिटीज हैं। सिमिलैरिटी लग रही है आपको वेस्टर्न फिलोसॉफी की सर? ठीक है, सब्सटेंस इज दैट विच कंटेन्स द क्वालिटीज। ऐसे नौ पदार्थ हैं, ऐसे नौ पदार्थ हैं। याद रखिए, वेस्टर्न फिलोसॉफी में स्टार्टिंग में हमारा सब्सटेंस पे बहुत डिबेट हुआ था। ऐसे नौ पदार्थ हैं। ये नौ क्या हैं? सबसे पहले अर्थ, दैट इज पृथ्वी, राइट। सेकेंड इज वॉटर, अप, एपी अप। थर्ड इज लाइट, तेजस। फोर्थ इज एयर, वायु। फिफ्थ इज डायमेंशन, जिसको संस्कृत में दिग कहा जाता है, डायमेंशन। सिक्स्थ इज स्पेस, आकाश। सेवेंथ इज टाइम, काला। एट्थ इज सेल्फ, आत्मन। एंड नाइन्थ इज मानस, माइंड। ठीक है, तो ये है इंद्रियां, सेंसेस, ये है एक्सपीरियंस, और सेंसेस के ऑपरेशन के ये छह फील्ड्स हैं, छह क्षेत्र हैं, और ये क्षेत्रों का ज्ञान जिसको है उसको क्षेत्र ज्ञान बोलते हैं, क्षेत्राज्ञान, क्षेत्राज्ञान। बहुत सिंपल फॉर्म में क्षेत्राजना लिखते हैं उसको, के एस एच ई टी आर ए जे ए एन ए, क्षेत्राजना। अ पर्सन हु हैज नॉलेज ऑफ दीज फील्ड्स। आर वी क्लियर? तो ये पहला जो सब्सटेंस है, ये नौ चीजें हैं सब्सटेंस में। सब्सटेंस इज डिफाइंड एज, लिखिए, सब्सटेंस इज डिफाइंड एज द मटेरियल कॉज एंड इज द सबस्ट्रैटम ऑफ ऑल क्वालिटीज। सब्सटेंस को द्रव्य बोला गया, सॉरी पदार्थ नहीं, द्रव्य। तो ये है द्रव्य और ये है गुणा। अब सेकंड लिखिए क्वालिटी। ऑल द सब्सटेंसेस मेंशनड हैव क्वालिटीज। All the substances mentioned have qualities. There are 24 qualities. There are 24 qualities. Total कितने गुण हैं? 24. 24 words आप लिख लीजिए। इनको डिटेल में हम डिस्कस करेंगे जब हम वैशेषिका या एटॉमिक्स पे जाएंगे, एटॉमिज्म पे जाएंगे। इनको यहां पर डिटेल में डिस्कस करने की आवश्यकता नहीं है, पर ये 24 गुण क्या हैं ये आपको मालूम होने चाहिए। लिख लीजिए, दीज आर 24 एंड दे आर, नंबर वन लिखते जाइए, कलर, टेस्ट। फटाफट लिखे, मैं एक एक बारी बोलूंगा। कलर, टेस्ट, ऑर्डर, टच, नंबर, डायमेंशन, सेपरेटनेस,
conjunction and disjunction. Conjunction, joining, disjunction, separating, same ही है, comma, nearness and remoteness, निकट है कि दूर है, nearness and remoteness, ये दो पर्सपेक्टिव से है, कोई चीज आपसे करीब है या कोई चीज आपसे दूर है, ये दो पर्सपेक्टिव से देखा जाता है, एक जगह स्पेस, दूसरा समय काल. तो आपने लिखा है नियरनेस एंड रिमोटनेस, ब्रैकेट में लिखिए बोथ स्पेस एंड टाइम, बोथ स्पेस एंड टाइम. देन हैवीनेस, फ्लूइडिटी, हैवीनेस, फ्लूइडिटी, विस्कोसिटी, वॉटर इज लीस्ट विस्कस, मर्क्यूरी इज वेरी विस्कस, विस्कोसिटी, साउंड, नॉलेज, प्लेजर, सफरिंग, डिजायर, एवर्जन, एफर्ट, मेरिट एंड डीमेरिट एंड फैकल्टी. ठीक है, तो ये 9 द्रव्य हैं जिनके ये 24 गुण होते हैं. तो हर द्रव्य में फर्क क्या होता है, कौन सा गुण अधिक है और कौन सा गुण कम मात्रा में है. देन यू गेट टू एक्शंस, क्या क्या एक्शंस हो सकते हैं. एक होगा अपवर्ड्स एंड डाउनवर्ड्स. ये वर्टिकल हो गया. दूसरा होगा हॉरिजॉन्टल मूवमेंट. तीसरा होगा सर्कुलर मूवमेंट. चौथा होगा कॉन्ट्रैक्टिंग एंड एक्सपैंडिंग. कॉन्ट्रैक्टिंग एंड एक्सपैंडिंग, कॉन्ट्रैक्टिंग एंड एक्सपैंडिंग, कॉन्ट्रैक्टिंग एंड एक्सपैंडिंग, कॉन्ट्रैक्टिंग एंड एक्सपैंडिंग, अपवर्ड्स एंड डाउनवर्ड्स, हॉरिजॉन्टल, सर्कुलर, राइट. दीज आर द एक्शंस. फिर लिखिए जनरलिटी. All the known objects वो एक्चुअली स्पेलिंग गलत हो गई मेरी, इट शुड बी GENE. ठीक कर लेता हूं, आई डोंट लाइक द स्पेलिंग मिस्टेक्स. जनरलिटी, ऑल द नोन ऑब्जेक्ट्स, although different from one another, because of the gunas, although different from one another because of the gunas, are still substance, that is dravya. Therefore, substance is the higher generality. Therefore, substance is the higher generality. But these objects
but these objects can be further divided into classes, but these objects can be further divided into classes. Each class is a lower generality. Is a lower generality. फिर लिखिए इंडिविजुअलिटी. ऑल मैटर इज कंपोज्ड ऑफ एटम्स. ऑल मैटर इज कंपोज्ड ऑफ एटम्स एंड ईच एटम इज अ यूनिट. ऑल मैटर इज कंपोज्ड ऑफ एटम्स and each atom is a unit. There are an infinite number of individual units. There are an infinite number of individual units. फिर लिखिए इनहेरेंस. दिस कैटेगरी रेफर्स टू द इंटीमेट रिलेशनशिप दैट एग्जिस्ट्स बिटवीन द्रव्य and guna. Intimate relation that exists between dravya and guna, comma, between atoms and their compounds, comma, between atoms and their compounds, comma, between the whole WHOLE and its parts, between the whole and its parts, between substance and its modifications. तो ये छह क्षेत्र हैं. नीचे एक लाइन लिखिए. सम Teachers of Nyaya, some teachers of Nyaya include a seventh category, that is non-existence, abhava. That is non-existence, abhava. तो ये थे टॉपिक्स ऑफ राइट नॉलेज का 3 और 4. प्रमेय हम लिख रहे थे, प्रमेय का 3 और 4. अब प्रमेय का 5 लिखिए. बुद्धि, इंटेलिजेंस, ये मैं मिटा देता हूं. बुद्धि, इंटेलिजेंस. This is the ability to form, ideas and notions, comma, ability to discern. मतलब ये दो चीजें अलग है. ये समझने की और बताने की क्षमता, ability to discern, comma, ability to retain conceptions, ability to judge,
comprehend and understand the meaning of right knowledge. तो ये बुद्धि है, मानस अलग है. ठीक है, फर्क क्या है? बुद्धि आपने अगर देखा होगा, इट इज टॉकिंग अबाउट द एक्सटर्नल वर्ल्ड. अगला पॉइंट लिखिए, माइंड और मानस. द कैपेसिटी फॉर रिफ्लेक्शन, इंफरेंस, the capacity for reflection, inference, testimony, doubt, which is the beginning of knowledge, samsaya, doubt, memory, desire, and feeling of pleasure and pain. Memory, desire, and feeling of pleasure and pain. द इंटेलेक्ट, अगला पॉइंट लिखिए इसी में, द इंटेलेक्ट सीक्स एक्सटर्नल नॉलेज. मतलब आप बाहर जो देख रहे हैं उसके बारे में. द बुद्धि सीक्स एक्सटर्नल नॉलेज, वेयर एज द मानस एम्स एट इंटरनल नॉलेज. तो ये फर्क है दोनों में. ठीक है, इंटेलिजेंस से, बुद्धि से आप बाहर की चीजें बहुत अच्छे से पता कर सकते हैं, टेंजिबल चीजें बहुत अच्छे से पता कर सकते हैं, लेकिन आपके अंदर क्या क्या है और ये इंटरनल वर्ल्ड को समझना है जो पूरा स्पिरिचुअल है. तो मानस से जो ज्ञान मिलता है वो पूरा आध्यात्मिक होगा, बुद्धि से जो ज्ञान मिलता है वो वस्तु विशेष है. आर वी क्लियर? बुद्धि इज अबाउट एक्सटर्नल, मानस इज अबाउट इंटरनल. बुद्धि इज अबाउट टेंजिबल, मानस इज अबाउट स्पिरिचुअल. ओके, फिर लिखिए एक्सट्रोवर्ट एक्टिविटी, प्रवृत्ति, PRAVRTTI, प्रवृत्ति. दिस इज द सेवेंथ इन प्रमेय, करेक्ट? सेवेंथ इन प्रमेय. आई होप ऑल ऑफ यू आर विथ मी. तो प्रमेय इटसेल्फ इज सेकेंड आउट ऑफ द 16 कैटेगरीज, और प्रमेय में सेवेंथ है प्रवृत्ति या एक्सट्रोवर्ट एक्टिविटी. दिस इज व्हाट सेट्स, दिस इज व्हाट सेट्स द माइंड, बॉडी एंड वॉइस इन मोशन. माइंड, body and voice in motion, either for good or for bad. अब इसको समझिए, एक होती है तृष्णा, विच इज क्रेविंग, राइट? दिस तृष्णा इज ड्यू टू अज्ञान, दैट इज फॉल्स नॉलेज. देन यू हैव द कर्मकांड. यहां से जो अराइज हो रहा है कर्मा, इससे क्रिएट होता है बंधना, दैट इज बॉन्डेज टू संसारा. तो आपको हमेशा ये एंश्योर करना है दैट योर कर्मा, your actions are not arising out of ajnana, your actions are arising out of jnana.
द राइट नॉलेज। तो यूपीएससी करने के लिए आप जो कर्म कर रहे हैं, थोड़ा उसके वाई में जाके देखिएगा। अज्ञान में तो नहीं दे रहे हो अटेम्प्ट। अज्ञान का डिसीजन कैसे होगा, ये नहीं करना, ये नहीं करना, ये नहीं करना, क्या बचा, यूपीएससी करो। सब लोग कर रहे हैं, मैं भी करता। दैट इज योर कर्मा अराइजिंग आउट ऑफ अज्ञान। सफलता मिलना थोड़ा सा मुश्किल है, ठीक है। आपका ऑब्जेक्टिव यूपीएससी करने का वहां से निकलेगा कि यूपीएससी होने के बाद आप क्या करना चाहते हैं। आप आईएएस ऑफिसर बनना चाहते हो, आप करना क्या चाहते हो, करना क्या चाहते हो, यहां से योर एक्टिव, ये अगर पता चल गया, देन योर एक्टिविटी वुड अराइज आउट ऑफ ज्ञाना, नॉट अज्ञाना। All characters are completely fictitious. Any resemblance to anyone is coincidental and unintentional. फिर लिखिए distorted views, dosa. This is the eighth प्रमेय, dosa. अब अलग अलग दोष से वो दिखते कैसे हैं, मैनिफेस्ट कैसे होते हैं, तो व्हाट इज द दोसा एंड व्हाट इज द मैनिफेस्टेशन। दोसा आता है अविद्या से या अज्ञान से, आपको मालूम है, पहले चार्ट में था दोसा, राइट। सबसे पहला होता है अट्रैक्शन, दैट इज रागा, ठीक है। दिस गिव्स राइज टू अटैचमेंट, ये मेरा है। सेकेंड इज द्वेषा, एवर्जन, एवर्जन इज डिसलाइक और हेट्रेड। इससे आता है एंगर, जलसी एक्सेट्रा। तीसरा होता है डेल्यूजन, दिस इज कॉल्ड अभिनिवेशा। इससे आता है मिसएप्रिहेंशन। डेल्यूजन मतलब गलत समझना, ठीक है। लिखिए, तो ये दोसा है और ये मैनिफेस्टेशन है। हम दोसा को डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं। लिखिए, अट्रैक्शन एंड एवर्जन और टू ऑपोजिट दोषास, अट्रैक्शन एंड एवर्जन आर टू ऑपोजिट दोषास विच कंबाइन टू क्रिएट डेल्यूजन, विच कंबाइंड टू क्रिएट, कंबाइंड टू क्रिएट डेल्यूजन। दूसरा पॉइंट लिखिए, डेल्यूजन का इंपैक्ट क्या होता है। लिखिए, delusion is identifying yourself with the, your or self, alag alag words hain, identifying yourself with the mind body complex and its experiences, with the mind body complex and its experiences. This leads to a further immersion in samsara. This leads to a further immersion in samsara.
delusion gives rise to further attraction and aversion. Delusion gives rise to further attraction and aversion. Objects themselves do not give rise to pleasure and pain. Objects themselves do not give rise to pleasure or pain. These arise due to the value we give to that object. ब्रैकेट में लिखिए, ऑब्जेक्टिव कॉजेस लाइक हीट, कोल्ड, फिजिकल इंजरी आर एक्सक्लूडेड फ्रॉम दिस. दोसा अराइजेस due to an incapability to distinguish. Dosa arises due to an incapability to distinguish between the real and the unreal. Real मतलब क्या हो गया? वो चीज. Unreal मतलब वो चीज के बारे में हम क्या सोचते हैं. आपने अगर मिठाई खाई और आपको बहुत ज्यादा मीठा पसंद नहीं है और आपको बोला भाई मिठाई कैसी थी, आप बोलोगे अच्छी नहीं थी. अच्छी नहीं थी क्या होता है? वो मिठाई का दोष थोड़ी है, वो आपके एटीट्यूड टुवर्ड्स दैट मिठाई का दोष है. अगर आप तीखा खाना पसंद नहीं करते हो और आपने कोल्हापुरी खाई तो आपको अच्छा नहीं लगेगा. इसका मतलब वो चीज अच्छी नहीं है, ये थोड़ी होता है. तो इसमें अच्छा या बुरा, सही या गलत, ये वो ऑब्जेक्ट नहीं डिफाइन कर रहा है. योर एटीट्यूड टुवर्ड्स दैट ऑब्जेक्ट इज डिफाइनिंग व्हाट इज राइट और व्हाट इज रॉन्ग, व्हाट इज गिविंग प्लेजर एंड व्हाट इज गिविंग पेन. आगे लिखिए, हेट्रेड ऑफ पेन इज ऑल्सो हेट्रेड. Hatred of pain is also hatred, and till all such reactions are removed, one will remain attached to the illusory world. One will remain attached to the illusory world. तो ये था एट प्रमेय. अब नाइन्थ प्रमेय लिखिए, कंसीक्वेंस और फला. तो लिखिए, कॉन्सिक्वेंस इज द आउटकम ऑफ एक्टिविटी. कॉन्सिक्वेंस इज द आउटकम ऑफ एक्टिविटी. तो हमने सेवेंथ में एक्टिविटी देखा था और आठ एट में हमने देखा था डिस्टॉर्टेड व्यू क्या होता है. वो सेवेंथ की जो एक्टिविटी है उससे जो होता है उसको बोलते हैं फला या कॉन्सिक्वेंस. लिखिए, एक्टिविटी होती है क्रिया. एवरी क्रिया एक्टिविटी हैज एन आउटकम. एवरी क्रिया हैज एन आउटकम. This can take the form of pleasure that is sukha or pain that is dukkha. This depends on the activity that is done. Sukha or dukkha depends on the activity or the action that is done. It can give the same activity
can give pleasure or pain to another being or to the actor. The same activity can give pleasure or pain to the to another or to the actor. Consequence or phala is of two kinds. Number one, that can be seen immediately. Chata maroge gaal la loga, can be seen immediately. And two, appears after a lapse of time. Beej aaj boge, fasal 6 mahine baad aayegi. तो ये दो तरह के कंसीक्वेंस होते हैं, एक जो इमीडिएटली दिखते हैं और दूसरे जो दिखते हैं आफ्टर अ लैप्स ऑफ टाइम. द सेम प्रिंसिपल्स ऑपरेट इन एथिक्स ऑल्सो. देन यू हैव द 10th एलिमेंट ऑफ प्रमेय, दैट इज सफरिंग और दुखा. Dukkha is an impediment that hinders self-actualization. Dukkha is an impediment that hinders self-actualization. अब एक एक स्टेप्स लिखिए. द बॉडी इज इम्परमनेंट, ब्रैकेट में लिखिए अनित्य. द बॉडी इज इम्परमनेंट, ब्रैकेट में लिखिए अनित्य. अनस्टेबल, दैट इज अस्थिरम. एंड इज द अबोर्ड ऑफ सफरिंग, दुखालय. दुख हाइफन आलय, हिमालय मतलब हिम का आलय, आलय मतलब आश्रम या अबोर्ड. सो दुखालय, शरीर क्या है, एक दुख का आलय. सेकेंड, द सेंसेस आर द इंस्ट्रूमेंट थ्रू विच वी एक्सपीरियंस सफरिंग, थ्रू विच वी एक्सपीरियंस सफरिंग. The intellect is the agent of suffering and self is the subject. ये पॉइंट छोड़ दीजिए, जरूरी नहीं है, लिखिए. Birth is association with suffering. And therefore, life is a passing experience of sorrow and suffering. फिर लिखिए सप्त दोषा. अकॉर्डिंग टू वेदांत देशिकन, ऑल फॉर्म्स ऑफ मटीरियल प्लेजर एंड हैप्पीनेस हैव 7 डिफेक्ट्स. All forms of material pleasure and happiness have 7 defects. These are: number 1, alpa. ये सबसे पहला दोष है. इसका कॉन्सेप्ट यह है कि आप
जिसे भी सुख या दुख कह रहे हो, ये प्राप्त हुआ तो मुझे सुख प्राप्ति होगी, ये प्राप्त नहीं हुआ तो मुझे दुख होगा, ये सोचना दोष है। और सात कारण हैं कि ये दोष क्यों है। पहला कारण है अल्पा, ये कौन सा दोष है लिखिए, द एंड रिजल्ट्स, देयर एंड रिजल्ट्स आर ट्रिवियल। मतलब आपका जो भी मटेरियल एक्विजिशन है उसका एंड रिजल्ट बहुत ही चिल्लर है, द एंड रिजल्ट्स आर ट्रिवियल। सेकंड इज अस्थिरा। अस्थिरा का मतलब दे आर इम्परमानेंट। देन यू हैव अ कॉन्सेप्ट असुकरा। टाइम कंज्यूमिंग एफर्ट्स, मतलब वो जो मटेरियल चीज है जिसको प्राप्त करने में आपको इतना सुख या दुख का अनुभव हो रहा है, एक तो वो चीज टर्मिनेट होगी, वो चीज स्टेबल नहीं है, उसको पाने में समय और प्रयत्न बहुत लग रहा है। चौथा असुख वासना, असुख वासना अल्टीमेटली विल एंड इन ग्रीफ एंड सफरिंग। दुखन्विता, ये न्याय में नहीं लिखा है, हाँ ये न्याय के लेटर इंटरप्रिटेशन में लिखा है, दुखन्विता अकम्पनीड बाय डिसअपॉइंटमेंट्स। वो जब हमको प्राप्त करते हैं तो वो हम जो क्रिया करते हैं प्राप्त करने की, उसमें कई निराशाएं आ जाती है हमारे जीवन में, अकम्पनीड बाय डिसअपॉइंटमेंट्स। अनुचितम, नॉट अप्रोप्रिएट फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ द सेल्फ, नॉट अप्रोप्रिएट फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ द सेल्फ, और आप उसको ये भी बोल सकते हैं इनकम्पैटिबल विथ आर एसेंशियल बींग, इनकम्पैटिबल विथ आर एसेंशियल बींग। फिर नेक्स्ट लिखिए अभिमान माला, अभिमान मूला, सॉरी अभिमान मूला, दे आर बेस्ड ऑन अ फॉल्स सेंस, दे आर बेस्ड ऑन अ फॉल्स आइडेंटिफिकेशन विद द माइंड बॉडी सिस्टम। ओके, ब्रैकेट अ रॉन्ग कॉमा अ रॉन्ग सेंस ऑफ आइडेंटिटी। तो ये एक और दोष है, आप जब चीजों के पीछे भागते हैं राइट, एक तो वो चीजें बहुत ज्यादा दिन तक नहीं चलेगी, वो चीजें खुद अपने आप में अनस्टेबल है, ठीक है, उसको पाने के लिए बहुत एफर्ट लगे हैं राइट, उसमें दुख का बीज भी है, अल्टीमेटली उसका अंत निराशा में होगा, वो पाने की क्रिया में बहुत निराशा हुई होगी आपके सेल्फ से, वो बहुत अनुचित है, और उसका बेस है आइडेंटिफाइंग विद द फिजिकल बॉडी, तो अ फॉल्स सेंस ऑफ आइडेंटिटी। तो दीज आर द वेरियस रीजंस एज टू व्हाई योर रनिंग बिहाइंड द मटेरियल थिंग्स इज बैड। ओके, तो दिस वॉज द 10th प्रमेय, राइट डाउन द 11th प्रमेय, रीबर्थ प्रत्यभावा, रीबर्थ और प्रत्यभावा। बर्थ कंसिस्ट ऑफ, बर्थ इज, बर्थ कंसिस्ट ऑफ नहीं, बर्थ इज, व्हाट इज बर्थ, बर्थ इज कनेक्शन ऑफ द जीवा
विथ अ न्यू माइंड बॉडी कॉम्प्लेक्स। ठीक है, रैट भी हो सकता है, टाइगर भी हो सकता है, ओके, विथ अ न्यू माइंड बॉडी कॉम्प्लेक्स। देयरफॉर बर्थ इज नॉट अ न्यू बिगिनिंग, देयरफॉर बर्थ इज नॉट अ न्यू बिगिनिंग बट सिंपली अ फॉर्म ऑफ रीएसोसिएशन। नॉट अ न्यू बिगिनिंग बट सिंपली अ फॉर्म ऑफ रीएसोसिएशन। एंड डेथ इज नॉट डिस्ट्रक्शन बट सेपरेशन। टू नेगेट दिस would be to negate this what we have just written would be to negate the moral law of the universe. Then the 12th pramaya, that is liberation, apavarga, apavarga, apavarga. Only that Atman, which is liberated from the body, sense organs and intellect, which is liberated from the body, sense organs and the intellect, is freed from dukkha. Right knowledge is developed by number one, self-restraint or discipline, which is called Dama, D-A-M-A. Self-restraint or discipline, that is Dama. Holding the mind steadfast and focusing on the Atman. Focused upon the Atman. Maintain a sense of tranquility, that is Sama. ठीक है, ओके। तो अभी तक हमने क्या देखा? प्रमेय है, ठीक है, 12। और ये प्रमेय के बारे में डेटा आता है थ्रू प्रमाणा। अब ये प्रमाणा प्रमा कैसे बनता है? हाउ डज दिस डेटा दैट यू हैव रिसीव्ड फ्रॉम योर सेंसेस, हाउ डज इट बिकम एक्चुअल नॉलेज? इसमें ये स्टेज में देर आर 14 थिंग्स विच यू हैव टू नो। देर आर 14 things which you have to know. So out of these 14 things, in this lecture we'll just discuss the first one, right? And in Nyaya part 2 we will discuss the remaining 13, okay? Because we want to discuss this in detail so that nothing is left out, because Indian philosophy is something which is maybe ignored a lot also, and we really don't want to take that risk. We'll proceed slowly. So likhiye, the first component, that is the third part of Nyaya. Remember, so far we have seen these two. It is called Samsaya, S-A-M-S-A-Y-A, which translates as doubt.
डाउट इज द बिगिनिंग ऑफ ऑल नॉलेज दे से. तो लिखिए, डाउट इज अ कंफ्लिक्टिंग जजमेंट. डाउट इज अ कंफ्लिक्टिंग जजमेंट अबाउट द प्रिसाइज कैरेक्टर ऑफ एन ऑब्जेक्ट. अ कंफ्लिक्टिंग जजमेंट अबाउट द प्रिसाइज कैरेक्टर ऑफ एन ऑब्जेक्ट. तो वी विल कॉल दिस द न्याय फिलोसॉफी पार्ट वन. इट अराइजेस ड्यू टू, देर आर फोर रीजंस एज टू व्हाई अ डाउट कैन अराइज. There are four reasons as to why doubt can arise. Reason number one, recognition in it of properties common to many objects. तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, ये ऑब्जेक्ट वो ऑब्जेक्ट है कि ये ऑब्जेक्ट है. ऑब्जेक्ट ए एंड बी let us say have a lot of common properties. And you look at object A and then how will you differentiate between the two? तो ये पहला रीजन होता है, द रिकॉग्निशन इन इट ऑफ प्रॉपर्टीज कॉमन टू मेनी अदर ऑब्जेक्ट्स. टू, द रिकॉग्निशन ऑफ प्रॉपर्टीज नॉट कॉमन टू एनी ऑफ द ऑब्जेक्ट्स. मतलब अरे ये कौन सी चीज है, इसमें तो ऐसा कुछ भी नहीं है जो मुझे पता है. तो यहां से भी डाउट क्रिएट हो सकता है. प्रॉपर्टीज नॉट कॉमन टू एनी ऑफ द ऑब्जेक्ट्स. थर्ड, फ्रॉम कंफ्लिक्टिंग टेस्टिमनी. ए ने मेरे को वो ऑब्जेक्ट के बारे में कुछ और बताया, बिकॉज रिमेंबर शब्द इज अ वैलिड सोर्स ऑफ नॉलेज. तो ए ने मेरे को उस ऑब्जेक्ट के बारे में कुछ और बताया, बी ने मेरे को उस ऑब्जेक्ट के बारे में कुछ और बताया, तो ये कंफ्लिक्टिंग टेस्टिमनीज हो गई. तो संशय इससे क्रिएट होता है. एंड फोर्थ, इररेगुलरिटी ऑफ परसेप्शन एंड नॉन परसेप्शन. Irregularity of perception and non-perception. Perception, non-perception हमने डिटेल में डिस्कस करा था, ठीक है. तो आपके senses हमेशा उसी accuracy या efficiency से काम करेंगे, ये कोई जरूरी तो नहीं है. आपके senses हमेशा उसी efficiency और accuracy से काम करेंगे, ये कोई जरूरी थोड़ी हुआ ना. कभी कभी गड़बड़ भी हो सकती है, ठीक है. लिखिए, एरर इज फॉल्स नॉलेज. एरर इज फॉल्स नॉलेज. डाउट इज इनकम्प्लीट नॉलेज. डाउट गिव्स राइज टू फर्दर इन्वेस्टिगेशन. Doubt gives rise to further investigation. Therefore, it is a very positive and desirable quality to have. Therefore, it is a very positive and desirable quality to have. Whenever a doubt arises, it can be clarified, using the methodology of Nyaya. Bracket में लिखिए elements 4 to 16. Elements 4 to 16. In fact, when a doubt arises, this becomes necessary to resolve the doubt. Whenever a doubt arises, this becomes necessary to resolve the doubt. Ugh.
अब जो ऊपर फोर काइंड ऑफ डाउट्स लिखे हैं, फोर रीजन ड्यू टू विच डाउट्स अराइज, उससे देर कैन बी फोर काइंड ऑफ डाउट्स. देर आर फोर काइंड ऑफ डाउट, देर आर फोर काइंड ऑफ डाउट. नंबर वन, परसेप्शन ऑफ कॉमन प्रॉपर्टीज और फेलियर टू परसीव द डिफरेंस. Perception of common properties or failure to perceive the difference. ठीक है, जैसा salt water and fresh water. या let's say sea water and fresh water. काफी सारी properties common है, लेकिन एक basic property जो दोनों में अलग है, that would be salinity, obviously. अगर आप ये differentiate नहीं कर पाए, क्योंकि बहुत सारी properties common है, डाउट इज क्रिएटेड. अब अग्नि न्याय फिलॉसॉफी ने आपको द्रव्य बताए क्या है, सब्सटेंसेस याद है हमने चार्ट में लिखा था, और उनके गुण बताए हैं. ठीक है, और जो भी सब्सटेंस है हमने ये नौ में क्लासिफाई किया है. सपोज आपको एक ऐसा सब्सटेंस दिखता है जिसमें वो गुण हैं जो 24 में है ही नहीं, या फिर वो गुणों का मिश्रण इस मात्रा में है, इस अनुपात में है कि पहले कहीं था ही नहीं. ठीक है, तो ये हो गया. ये भी संशय क्रिएट करता है कि ये चीज क्या है. सेकंड, कंफ्लिक्टिंग टेस्टिमनी ऑफ विटनेसेस, ये आज के भारत में बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो डाउट क्रिएट कर रहा है. कंफ्लिक्टिंग टेस्टिमनी ऑफ विटनेसेस और न्यूज रिपोर्ट्स और डिफरिंग ओपिनियन ऑन द सेम सब्जेक्ट बाय टू पीपल. ओके, क्योंकि आप जब वर्बल टेस्टिमनी की बात करते हैं, when you talk about shabda as a valid source of knowledge, point is ye verbal testimony mein fact bhi hota hai aur opinion bhi hota hai. Fact se opinion tak jaane ke liye lagta hai judgment. aur yahan se uthta hai verbal testimony. So if the shabda is restricted to facts, then this particular doubt would not arise. But in modern times, especially in the news channels, verbal testimony has less percentage of this and a greater percentage of this. Clear? So iske karan verbal testimony conflicting aati hai, kyunki ek channel ka alag hai, dusre channel ka alag hai. This leads to samsaya or doubt. Hitler had pointed this out long ago in his book. He had said that if media is not checked, rather than reporting public opinion, it will start influencing public opinion, which is very bad for a democracy. Anyway, aage likhiye. Irregularity of perception. This is the third kind of doubt. फॉर एग्जाम्पल, आप साउंड से कोई चीज जज कर रहे हो, सपोज. ठीक है, मिमिक्री, आजकल टीवी पे मिमिक्री बहुत आती रहती है नए एक्टर्स की. तो आप अगर सिर्फ साउंड से जज कर रहे हो तो उसकी एक लिमिटेशन है ना,
वो एक्चुअल एक्टर बोल रहा है कि उसका मिमिक्री करने वाला बोल रहा है, समझ में नहीं आएगा। आप एक वन में बैठे हैं और पत्तियां हिलती हैं, हवा से भी हिल सकती हैं, वहां कोई जंगली जानवर करके भी हिल सकती हैं। क्लियर। एक और चीज, आप जब पूरी तरह जगे हुए हो तो आपका साउंड का सेंस बहुत एक्टिव है, लेकिन आपको थोड़ी नींद आने लगी तो आपका साउंड का सेंस उतना एफिशिएंट नहीं रह पाता है, थोड़ा सा इनएफिशिएंट हो जाता है। और आपका साउंड का सेंस अगर थोड़ा इनएफिशिएंट हो गया तो उसके मायने क्या होंगे? क्लियर। तो आप ये तो अज्यूम ही कर रहे हो ना, आपका साउंड का सेंस हमेशा परफेक्टली करेगा, जरूरी थोड़ी है। जोर का धमाका हुआ, आप बहुत दूर हो तो आपके लिए धमाका जोर का थोड़ी हुआ है। तो ये एक और चीज है जो डाउट क्रिएट कर सकती है। इसमें जो एक्चुअल एग्जांपल है वो आप लिख लीजिए। आफ्टर सीइंग वाटर इन अ पॉन्ड, अनेबल टू डिटरमाइन, आफ्टर सीइंग वाटर इन अ पॉन्ड अनेबल टू डिटरमाइन वेदर इट एग्जिस्ट्स और वेदर इट इज अ मिराज, अनेबल टू डिटरमाइन वेदर इट एग्जिस्ट्स और वेदर इट इज अ मिराज। टू, हियरिंग द रसल ऑफ लीव्स इन अ बुश, hearing the rustle of leaves in the bush and having some doubt whether it is an animal or a human. ye ho gaya teesra type of doubt. chautha type of doubt likhiye, irregularity of non-perception. Irregularity of non-perception. Unable to believe something exists because unable to believe something exists because such a thing has never been perceived, because such a thing has never been perceived. Okay, right. तो ये है संशया, और संशया इज द बिगिनिंग ऑफ नॉलेज। संशया इज अ गुड थिंग, एरर इज अ बैड थिंग। संशया इज इनकम्प्लीट नॉलेज, एरर इज फॉल्स नॉलेज। एंड संशया इज अ डिजायरेबल क्वालिटी। व्हाई? बिकॉज इट लीड्स टू द एप्लीकेशन ऑफ अ फ्यू प्रिंसिपल्स ऑफ न्याय, इट लीड्स टू एप्लीकेशन ऑफ न्याय मेथोडोलॉजी, बिकॉज ऑफ विच यू कम टू द ट्रूथ। ओके, व्हाट इज दिस मेथड ऑफ एप्लीकेशन? वील टेक अ लुक एट इट इन न्याय फिलोसॉफी पार्ट। ठीक है, तो अगला लेक्चर जो फिलोसॉफी पार्ट टू होगा, उसके पहले ये लेक्चर के आपने जो प्रिंट, आपके जो क्लास नोट्स है उसको अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा। ओके, थैंक यू वेरी मच, नमस्कार।